चला रहा रुक जा। हमारी संडे मॉर्निंग की राइड है। 1 बज गया है, मॉर्निंग हुई है, आफ्टरनून राइड हो गई है। लेकिन हम लोग बागपत से निकल रहे हैं। आगे 2 बाइकें चल रही हैं, एक पीछे गाड़ी है। ये 2 बाइकें चल रही हैं हमारे साथ, और हवा की भी काफ़ी आवाज़ आ रही होगी आप लोगों को, उसको थोड़ा इग्नोर करिएगा। और ये चल रही है एक बुलेट, एक मेट्योर और एक अपनी बुलबुल। संडे मॉर्निंग राइड, मॉर्निंग तो क्या बोले इसको, हम आफ्टरनून राइड ही बोलेंगे। लेकिन यहाँ के आप व्यू देखिएगा। मॉर्निंग में आपको इससे पहले भी आपको शूट्स दिखाए हैं, उसमें हम लोगों ने दिखाया है कितना फॉग था आज मॉर्निंग में। तो इसलिए मॉर्निंग में राइड नहीं कर सकते थे, तो हमें धूप निकलने के बाद ही राइड करनी पड़ी। बम्बी ब्रेकर्स, ये आप देखिए गन्ने के खेतों के नज़ारे। ये गन्ने के खेत हमारे, ये है अभी बागपत। बुलेट लेके निकल गए। दोनों राइडर्स, ये हमारा क्लब UKF राइडर। ये आप व्यू देखिए पेड़ों वाला, खुला शूट का है। खुला रास्ता, खुला आसमान, खुली ताजी हवा। नजारे, पेड़ों के नजारे, पेड़ों के नजारे।
इतना फॉग था यहाँ पे। हमें विजिबिलिटी ज़ीरो विजिबिलिटी थी, मुश्किल से 2 मीटर, 1.5-2 मीटर चल दिख रहा था मैं। अभी हम लोग वेट करते हैं थोड़ा सा, एक गाड़ी पीछे रह गई हमारी, उसका हम लोग वेट करेंगे। ये हमारी गाड़ी भी हमारे साथ चलते हुए गाड़ी आ गई है हमारे पास। एक बाइक निकल रही है, एक आगे चल रही है ये गाड़ी। ये हम लोग उन्हीं का वेट कर रहे थे। हम लोग नोएडा में एंट्री करेंगे, यहाँ से यू टर्न लेंगे हम लोग। और आगे से लेफ्ट लेंगे। इंडिकेटर देख रखे हैं हम लोगों ने। इसकी भी एक अलग ही फील है, तो दोनों साइड सेम कलर और थोड़ी थोड़ी ग्रीन भी साथ में देखने को मिल रही है।